हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्यारे से चैनल टेक बेस में। दोस्तों आज हम बात करते हैं राजस्थान हाई कोर्ट के रिजल्ट को लेकर के। टाइपिंग कब होगा, इसका कट ऑफ कितना जाने वाला है दोस्तों, तो बने रहिए वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए दोस्तों। इससे क्या होगा दोस्तों, राजस्थान हाई कोर्ट से जितने भी नोटिफिकेशन आएंगे सबसे पहले आपको देखने और सुनने को मिलेगा। तो आइए दोस्तों बात कर लेते हैं पहले थोड़ा, रिजल्ट आखिर कब आएगा। बहुत से यूट्यूबर भाई वीडियो बना करके डाल रहे हैं कि आज आ जाएगा रिजल्ट, कल आ जाएगा रिजल्ट, लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है। आप लोगों का रिजल्ट जो है मई के फर्स्ट वीक में आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। राजस्थान हाई कोर्ट का रिजल्ट जो है आप सभी भाइयों को मई के फर्स्ट वीक में आप सभी को देखने को मिलेगा। और दोस्तों बात कर लेते हैं इसका सेफ स्कोर क्या रहने वाला है। तो आइए देख लेते हैं थोड़ा सा पहले सेफ स्कोर कितना जाने वाला है। जैसा कि आप सभी को पता है 150 क्वेश्चन थे और पूरे 300 मार्क्स के थे। तो दोस्तों ऐसे में आप सबका कट ऑफ जाने वाला है। अगर आप यू आर से हैं, जनरल कैटेगरी से हैं दोस्तों, तो आपका कट ऑफ जाने वाला है 195 प्लस। अगर आपके 195 प्लस मार्क्स आ रहे हैं तो आप टाइपिंग की तैयारी करिए दोस्तों, बेफिक्र होकर के टाइपिंग की तैयारी में लग जाइए। और दोस्तों अगर आप ओबीसी से हैं, ओबीसी से तो आपका 190 प्लस होना चाहिए दोस्तों। 190 प्लस आते हैं तो आप एकदम तैयारी करिए। और ईडब्ल्यूएस की बात की जाए दोस्तों, तो ईडब्ल्यूएस का भी लगभग 190 प्लस ही जाने वाला है दोस्तों। और देख लेते हैं आइए थोड़ा एससी वालों का और एसटी वालों का कट ऑफ कितना जाएगा। तो एससी वालों का कट ऑफ जो दोस्तों आपका 185 प्लस जाने वाला है, एससी वालों का कट ऑफ। और एसटी वालों की बात की जाए वहीं, तो एसटी वालों का जो है दोस्तों 180 प्लस अगर आ रहे हैं तो आप लोग एकदम सेफ हैं। तो दोस्तों ये है आप सबका एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ। इससे 2-4 अंक प्लस जा सकते हैं, 2-4 माइनस हो सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा भी नहीं कुछ होगा दोस्तों। दोस्तों आप सबका और एक डाउट है कि आखिर टाइपिंग टेस्ट कब तक हो जाएगा। तो आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट जो है दोस्तों, पहले तो आपका रिजल्ट आएगा मई में। रिजल्ट आने के आपको कम से कम 25 से 30 दिन का टाइम दिया जाएगा। उसके बाद ही आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट होगा। तो ऐसा मान के चलिए दोस्तों, आप लोगों का टाइपिंग जो है जून में होगा। मई में तो कोई चांस नहीं है दोस्तों, यानी आप लोगों का टाइपिंग जो है जून में होगा। और टाइमिंग कितना होगा दोस्तों, इसके लिए हम वीडियो बना देंगे अच्छे से। और कल मिलते हैं दोस्तों, एक कटअप को जो है प्रीवियस ईयर के कटअप को लेकर के पूरे विस्तार से एनालिसिस करके आप लोगों को जो है दिखाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिए हौसला बढ़ाने के लिए, ताकि हम कल आप लोगों के लिए एकदम सटीक और एक्सपेक्टेड कट ऑफ लेकर के आ जाएं। और जितनी भी जानकारी हो सब कुछ अगले वीडियो में अपने लेकर के आ जाएं दोस्तों। धन्यवाद।